رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اچھا برٹرانڈ رسل کوٹ دیکھیں نیچے, آئی وڈ نیور ڈائی فار مائی بلیف بیکاز آئی مائٹ بی رانگ. وہ کہتا میں اپنے بلیف کی خاطر, یعنی کہ وہ کہتے کہ بعض اوقات ہم اپنے جو ہمارے بلیفس ہوتے ہیں ہم ان کے بارے میں اتنے زیادہ ریجڈ ہوتے ہیں کہ ہم اس کے لیے مرنے کو تیار ہو جاتے ہیں. وہ کہتا میں اپنے بلیفس کی خاطر آئی نیور ڈائی فار مائی بلیفس, مطلب میں اتنا زیادہ کن ذہن نہیں ہوں کہ میں صرف اپنے ہی ویو پوائنٹ کو لے کے اور اس پہ ریجڈ ہو جاؤں, بیکاز آئی مائٹ بی رانگ, کیونکہ میں غلط بھی ہو سکتا ہوں. رسل کے بارے میں کہا جاتا ہے ہی واز اے ہیومنسٹ, ہیومنسٹ, ٹھیک ہے, ہیومینیٹیرین, سوری. تو رسل جو ہے اس کو ہیومینیٹیرین کہا جاتا تھا کہ یہ جی ہیومینیٹیرین ہے, یہ انسان کی فلاح و بہبود کی بات کرتا ہے. جہاں ہم بیکن کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ وہ ورلڈلی وزڈم تھی اس کے اندر بہت زیادہ, وہ دنیاوی طور پہ انسان کو بتاتا ہے کہ تمہیں آگے کیسے جانا ہے. لیکن رسل جو ہے اس نے اپنے ایسیز میں بتایا کہ انسان جو ہے اس کے اندر انٹرنلی ایسی کیا خامیاں کہ اگر وہ ان کو اوورکم کر جائے تو وہ بہت کچھ کر سکتا ہے. اس نے انسان کی اندر کی جو لائف ہے, اس کی جو انٹرنل جو سٹرکچر آف لائف ہے, اس نے اس پہ بات کی. لائک وہ ٹیچر پہ بات کرتا ہے, وہ انسان کے پیشنز کے بارے میں بات کرتا ہے کہ آئیڈیاز دیٹ آر یوزفل فار ہیومن کائنڈ اینڈ آئیڈیاز دیٹ آر ہارمفل فار ہیومن کائنڈ, یہی آپ کے سلیبس کے اندر ہے. پھر اسی طریقے سے وہ بتاتا ہے کہ رول آف ٹیچر جو ہے ایک سوسائٹی کے اندر کیا ہوتا ہے, اور پھر جو ہماری اوور آل جو ہماری اتھارٹی ہے وہ ان ٹیچرس کے ساتھ کیا کیا کرتی ہے. اور پھر اس کے بعد اس نے فلاسفی فار اے لے مین, عام آدمی کے لیے جو فلسفہ ہے اس کے بارے میں بتایا. فیوچر آف مین کائنڈ کے بارے میں وہ بات کرتا ہے, فلاسفی اینڈ پالیٹکس کے بارے میں وہ بات کرتا ہے. یہ ان پاپولر ایسز جو ہے یہ اس کی بک بہت زیادہ فیمس ہے جو کہ آپ لوگوں کے سلیبس میں بھی ہے, اور اس کے تھرو وہ بتاتا ہے کہ کس طریقے سے جو ہے ہمارا یہ جو انٹرنل اسٹرکچر ہے جو ہماری سوسائٹی کا وہ بلڈ اپ ہوا ہوا ہے. ایکچولی اس نے بات کی انٹرنل اسٹرکچر پہ. بیکن نے تو ایک جنرل بات کی نا کہ بھائی اگر ہم ایسے کریں, اگر ہم ٹروتھ کو اپلائی کریں اپنی لائف میں یہ, لیکن برٹرانڈ نے کہا کہ ہماری سوسائٹی جس اسٹرکچر پہ بنی ہوئی ہے اس نے اس اسٹرکچر کی بات کی, جو ہماری بیسکس ہیں اس نے اس کی بات کی, ٹھیک ہے. تو اس نے یہ ساری باتیں کی, اور اس وجہ سے اس کو جیسے اگر بیکن کو پریگمیٹزم, بیکن کی پریگمیٹزم بہت مشہور ہے, اس کو کہا جاتا ہے کہ اس کے ایسز جو ہیں وہ ورلڈلی وزڈم کی بیس پہ ہیں یا ایک انسائیکلوپیڈک رینج پہ ہے. تو جو رسل ہے اس کے ایسز کو کہا جاتا ہے کہ اس نے ہیومینیٹیرین بیس کے اوپر سارے ایسز لکھے ہیں. بورن ہوا 1872. بیٹا یہ جو یو او ایس کے اسٹوڈینٹس ہیں نا, یہ ساری جو یہاں پہ ڈیٹس آ رہی ہیں نا ان کو ذرا لکھ لیں, کیونکہ یہ آپ کے شارٹ کوسچنز میں آ جاتی ہے. نیشنلٹی اس کی برٹش تھی. ایوارڈز نوبل پرائز ان لٹریچر 1950. ڈائڈ 2 February 1970 ایٹ دا ایج 97 ایئرس کی عمر میں اس کی ڈیتھ ہوئی. اور اس نے کس بیس کے اوپر مین انٹرسٹ اس کے کیا تھے, ایتھکس, لاجک, میتھمیٹکس, میٹافزکس, ایجوکیشن, فلاسفی آف لینگویج, philosophy of mathematics, philosophy of mind. Main works in the field of literature or essay on education, history of western philosophy, why I am not a Christian, skeptical essays, unpopular essays, ye aapke syllabus ke andar bhi, authority and the individual, power, principles of social reconstruction, marriage and moral. ab ye wo cheeze hain jis pe hamari society base karti hai. اس نے انٹرنل سٹرکچرل سوسائٹی کے اوپر بات کی تھی. فلسفی اینڈ پولیٹکس, دا فیوچر آف مین کائنڈ, یہ اس نے جو ان پاپولر ایسیز ہیں اس میں کون کون سے ٹاپکس آپ لوگوں کے سلیبس میں انکلوڈیڈ ہیں. فلسفی اینڈ پولیٹکس ہیں, فیوچر آف مین کائنڈ, فنکشنز آف ا ٹیچر, آئیڈیاز دیٹ ہیز ہیلپ مین کائنڈ, دا سپیریئر ورچو آف اپریسڈ, آن بینگ ماڈرن مائنڈیڈ. پھر جو ہے اس نے فنکشن آف اے ٹیچر کے بارے میں کیا کہا, دا نیڈ آف فریڈم فار دا ٹیچر. فنکشن آف دا ٹیچر کے بارے میں اس نے اسپیشلی پہلے بات کی کہ جی ٹیچر کا فنکشن کیا ہونا چاہیے. پھر اس نے بتایا کہ ٹیچر ایکچولی وہ پڑھا رہے ہیں یا وہ پروموٹ کریں جو ان کو اوپر سے حکمران کہتے ہیں. لائک آج کے ہمارے جو ٹیچرز ہیں ان بیچاروں کو صرف یہ کہا جاتا ہے آپ نے سلیبس کور کروانا ہے. میرے پاس بھی اگر اسٹوڈنٹ آئے گا تو وہ کیریکٹر بلڈنگ کے لیے نہیں آئے گا, وہ کس لیے آئے گا, جی میم سلیبس جلدی سے کور کروا دیں,
मैम 3 महीने रह गए, बस जल्दी इसे करवा दें। तो ये जो है ना, एक्चुअली हमारा इस वक्त सोसाइटी ही ऐसी बन गई है कि जल्दी से बस करवा दें, ठीक है। ये जल्दी वाला जो काम है ना, ये बड़ा खतरनाक होता है। तो क्रिटिसाइज ऑन द करंट एजुकेशन सिस्टम, तो वो इसी, ये जो जल्दी वाले काम वाली एजुकेशन है ना, वो इसके ऊपर जरा क्रिटिसाइज करता है। रसल इज इन अपोज टू द मैनर इन विच स्टेट एनफोर्स इट्स ओन आइडियोलॉजी थ्रू एजुकेशन। रसल जो है वो इन अपोज टू मैनर है, वो इन मैनर्स के खिलाफ है, इन विच ये जो स्टेट जो है वो एनफोर्स करती है अपने अपनी आइडियोलॉजी को थ्रू एजुकेशन। हमारे एजुकेशन सिस्टम के थ्रू जो स्टेट है, जो हुक्मरान है, जो हुकूमत है, वो एनफोर्स करती है एक आइडियोलॉजी एजुकेशन के थ्रू, ताकि लोगों का माइंड उस तरफ लेके जाया जाए जो हुक्मरान चाह रहे हैं, ठीक है। ही इज गिविंग एग्जाम्पल्स लाइक रशिया एंड जर्मनी। द सिस्टम ऑफ एजुकेशन इज सच एज टू प्रोड्यूस डेडिकेटेड एक्सट्रीमिस्ट। सिस्टम ऑफ एजुकेशन बस इस तरह से है जैसे प्रोड्यूस करे वो डेडिकेटेड एक्सट्रीमिस्ट को, जो कि इग्नोरेंट है ऑफ द वर्ल्ड आउटसाइड देयर ओन कंट्री। अपने मुल्क के बाहर जो वर्ल्ड आउटसाइड देयर कंट्री है उसके बिल्कुल इग्नोरेंट है, एंड हु आर अनफैमिलियर ऑफ फ्री डिस्कशन, और जो अनफैमिलियर है फ्री डिस्कशन से। एक्चुअली आम इंसान को ऐसी चीजों से इग्नोर्ड रखा जाता है, उसके सिलेबस के थ्रू हो जाए या किसी और चीज के थ्रू हो जाए या मीडिया के थ्रू हो जाए। हमें किस चीज में फंसा देते हैं ये लोग, जंग अंदरूनी जो टसल्स हैं उनके अंदर। एक्चुअली अगर हम इन सारी चीजों को निकाल के कुछ ऐसे इल्म, और अगर हमें देखें हमारे सिलेबस में वो चीज नहीं है जो अभी रिक्वायर्ड है पूरी दुनिया के अंदर, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि ये जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज हैं, जैसे हमने कल एडवर्ड सैड में पढ़ा कि उन्होंने हमारा इवन इतना ज्यादा उनका मतलब वो इस हद तक इंट्रूड कर चुके हैं हमारे सिस्टम्स के ऊपर, इवन एजुकेशन सिस्टम्स के ऊपर, कि हमारे एजुकेशन सिस्टम्स में जो चीज हेल्पफुल है वो तो पढ़ाई नहीं जाती। जो वर्ल्ड आउटसाइड ऑफ आवर कंट्री हो रहा है और हमें किस तरीके से आगे चलना है, ये चीजें तो हमें नहीं सिखाई जाती। हमें तो एक सिलेबस दे दिया जाता है और वो इतना ज्यादा होता है कि किसी को ही खत्म करना। एंड हु आर अनफैमिलियर ऑफ फ्री डिस्कशन, और दैट्स व्हाई, क्योंकि हम खाली सिलेबस कवर करने में लग जाते हैं तो हम फ्री डिस्कशन के बारे में बिल्कुल अनफैमिलियर है। और उसके बाद वो रिपोर्ट, रसल प्लीड्स फॉर द लिबरेशन ऑफ द टीचर फ्रॉम द इंटेलेक्चुअल बॉन्डेज इम्पोज अपॉन हिम बाय द गवर्नमेंट ऑफ हिज कंट्री। रसल जो है वो प्लीड करता फॉर द लिबरेशन ऑफ द टीचर, कि टीचर जो है ना उसको आजादी होनी चाहिए फ्रॉम द इंटेलेक्चुअल बॉन्डेज, इसी इंटेलेक्चुअल बॉन्डेज से जो कि उसके ऊपर इम्पोज किया जाता है गवर्नमेंट ऑफ हिज कंट्री। अब मैं जाती हूँ ना अपने बच्चों के स्कूल में, तो मैं उनको टीचर्स को कहती हूँ कि आप लोग कैरेक्टर बिल्डिंग के लिए क्या करें, तो वो कहते हैं जी हमें ऊपर से ऑर्डर है कि हम सिर्फ ये कर सकते हैं, ठीक है। तो एक्चुअली टीचर्स खुद से बेचारे, उनका कोई कसूर नहीं होता। एक्चुअली जो उनको ऊपर की अथॉरिटी कह रही होती है वो बेचारे वही कर रहे होते हैं, उसमें उनका कोई वो नहीं होता। और देखिए 45 मिनट्स का जो लेक्चर होता है स्कूल के अंदर, या 40 मिनट्स का लेक्चर होता है, उसके अंदर क्या उस बच्चे को सारा कुछ सिखाया जा सकता है? क्या उसको स्पोकन भी बता देंगे, वो उसको सिलेबस भी कवर हो जाएगा, उसको ग्रामेटिकल मिस्टेक्स भी ठीक हो जाएंगी और उसकी कैरेक्टर बिल्डिंग भी हो जाएगी? इज इट पॉसिबल? तो एजुकेशन शुड नेवर बी डॉगमेटिक डॉगमेटिक द टीचर्स शुड फ्री टू टीच व्हाट दे प्लीज एंड इन द मैनर दे थिंक टू बी द बेस्ट। टीचर्स जो है उनको फ्री होना चाहिए कि वो जो चाहें जिस मैनर में चाहें वो पढ़ा सकें। फिर रिपोर्ट अबाउट हु प्रेफर्ड नेशन रादर देन अदर थिंग्स। अब वो जो है वो एक रिपोर्ट उसने बनाई थी जो कि प्रेफर करता है मतलब जो कि प्रेफर करते हैं नेशन को रादर देन अदर थिंग्स। उसमें उसने देखें ये यूएस के बारे में, डू यू कंसीडर योरसेल्फ फर्स्ट, यूएस जो है वो नेशनैलिटी को ज्यादा प्रेफर करते हैं रादर देन अ क्रिश्चियन। इसी तरह जर्मनी, स्पेन, ब्रिटेन, रशिया, फ्रांस, इनके अंदर नेशनैलिटी ज्यादा है। कि इसी तरह पाकिस्तान के अंदर क्या क्या है, मतलब ये उसने रिपोर्ट बनाई थी कि ये मुस्लिम होना ज्यादा पसंद करते हैं रादर देन नेशनैलिटी, जिसमें पाकिस्तान है, इसराइल है, जॉर्डन, टर्की, इजिप्ट, पैलेस्टर, इंडोनेशिया, लेबनान और इसराइल, अजीब, ठीक है। वो जो है
ये लोग जो हैं रिलीजियस होना ज्यादा पसंद करते हैं, रादर देन के वो उनके अंदर नेशनैलिटी शायद इतनी ज्यादा नहीं है जितना वो रिलीजियन को फॉलो करते हैं। लेकिन यूएस हो गया, जर्मनी, स्पेन, ये लोग अपने मुल्क के लिए जीते हैं, ठीक है। तो इनको इनके सिलेबस के थ्रू इनको ये चीज पढ़ाई जाती है। नेक्स्ट उस पे चलते हैं। फिर वो आगे कहता है, टीचर्स आर मोर देन एनी अदर क्लास ऑफ पीपल, सिविलाइजेशन इज अ मैटर पार्टली ऑफ नॉलेज एंड पार्टली ऑफ इमोशन। सिविलाइजेशन एक्चुअली पार्टली मैटर है नॉलेज का और पार्टली है इमोशन का। इट इज द ड्यूटी ऑफ टीचर टू टीच द राइट काइंड ऑफ नॉलेज। ये ड्यूटी ऑफ टीचर है कि वो राइट काइंड ऑफ नॉलेज जो है वो पढ़ाए स्टूडेंट को, एंड सिमिलरली डेवेलप द राइट काइंड ऑफ इमोशन। स्टूडेंट के अंदर एक टीचर का एक फर्ज होता है कि राइट काइंड ऑफ इमोशंस डेवलप करें, ठीक है। मैं एक दिन, मेरे पास एक स्टूडेंट आई, शी सेड कि मैम मुझे किसी टीचर, मैं किसी के बारे में बुराई नहीं कर रही, लेकिन मैं एक चीज अप्रोच करने की कोशिश कर रही हूँ कि वो गलत है, कि ये कह देना कि जी तुम अगर ये डिग्री नहीं लोगी तो शायद तुम्हारी जिंदगी खत्म हो जाएगी, या सिर्फ ये डिग्री ले लो और तुम्हारी जिंदगी बन जाएगी। ये गलत प्रमोशन। डिग्री जिंदगी नहीं बनाती, ये टीचर्स को भी पता और ये स्टूडेंट को भी पता है। पता नहीं हम किस धोखे की दुनिया में रहते हैं कि डिग्री जिंदगी नहीं बनाती, और फाइनली जब वो डिग्री उस स्टूडेंट को बेचारे को कुछ नहीं दे पाती तो फिर स्टूडेंट्स, टीचर तो उसकी जिंदगी से चला जाता है। मेरे पास अब एमए इंग्लिश लिटरेचर के लिए आए हैं, एमए इंग्लिश लिटरेचर करते ही आप लोग चले जाएंगे, लेकिन मैं आपको एक धोखे की दुनिया में कभी भी नहीं रखूंगी, ठीक है। एक तो मुझसे इसका हिसाब होना है, दूसरी बात ये कि मैं किस तरीके से एक स्टूडेंट को ये कह दूं कि तुम्हें एमए इंग्लिश लिटरेचर की डिग्री सब कुछ दे देगी, हालांकि जब मुझे पता है कि रिस्क देने वाली जात अल्लाह की है, अल्लाह की जात देती है, डिग्री तो कुछ भी नहीं देती, ठीक है। हाँ, एजुकेशन आपको बहुत कुछ दी जाती है, ठीक है। इल्म सीखना और सिखाना, इसकी जो जस्तजू होती है, ये आपको बहुत कुछ दे जाती है। और सक्सेस का कोई शॉर्टकट नहीं होता, स्लो एंड स्टेडी विंस द रेस, ठीक है, ये हमेशा याद रखिएगा। उसके बाद, इफ डेमोक्रेसी इज टू सर्वाइव द टीचर शुड ट्राई टू प्रोड्यूस इन हिज पीपल्स द स्पिरिट ऑफ टॉलरेंस। और अगर डेमोक्रेसी जो है वो सर्वाइव करती है किसी भी मुल्क में, किसी भी सोसाइटी के अंदर, तो टीचर्स को ट्राई करना चाहिए कि वो अपने शागिर्दों में स्पिरिट ऑफ टॉलरेंस, बर्दाश्त का मादा जो है वो पैदा करें, विच विल एनेबल देम टू अंडरस्टैंड पीपल। जितना बर्दाश्त होगा आप उतना आराम से लोगों को मतलब अंडरस्टैंड कर सकेंगे, हु आर डिफरेंट फ्रॉम देमसेल्फ, जो हमसे डिफरेंट होगा। फॉर एग्जांपल, मेरा व्यू पॉइंट हो रहा है, आपका व्यू पॉइंट हो रहा है, लेकिन जब तक हम दोनों में बर्दाश्त का मादा नहीं होगा, हम एक दूसरे का व्यू पॉइंट नहीं सुन सकेंगे, एंड फाइनली लड़ाई हो जाएगी। द टीचर शुड नॉट अलाउ द स्पिरिट ऑफ इनटॉलरेंस टू टेक रूट्स इन द माइंड्स ऑफ पीपल। टीचर को कभी भी इनटॉलरेंस जो है, स्पिरिट ऑफ इनटॉलरेंस जो है, कभी भी माइंड्स ऑफ पीपल में अलाउ करना ही नहीं चाहिए, ठीक है। हमेशा प्रमोट करें, अगर आप कभी टीचर बने तो जरूर अपने स्टूडेंट्स के अंदर सब्र का मादा जरूर प्रमोट करें। और आपको हमेशा एक ही बात कहती हूँ कि सब्र करने वाले के साथ अल्लाह होता है, जन्नत भी बगैर सब्र के आपको नहीं मिलती, ठीक है। जन्नत साबरीन को मिलेगी, स्पेशली साबरीन के लिए जन्नत। If the teacher is to succeed in his purpose, teacher अगर succeed हो जाता अपने purpose में, he must be free. He should feel himself to be an individual directed by an inner creative impulse. अगर तो teacher succeed हो जाता अपने इस purpose में, तो उसको free होना चाहिए और उसको अपने आप को feel करना चाहिए to be an individual directed by inner creative. मेरे अंदर एक inner creative impulse है, ठीक है, और मैं उसकी वजह से डायरेक्ट हो रही हूँ। मैंने सबसे पहले अपने आप को जवाब देना है। आप लोगों को जवाब देना आसान है, इंसान का अपने आप को जवाब देना सबसे ज्यादा मुश्किल है। ये जो अंदर जमीर बैठा है ना, मलामत करता है रोज कि आज ये गलती हो गई, ठीक है। तो बेशक शोहरत की खातिर इंसान जो कुछ मर्जी बोल दे, जो कुछ मर्जी लिख दे, लेकिन अपने आप को आंसर करना सबसे ज्यादा मुश्किल होता है। अपने मेंटल कॉन्फ्लिक्ट को के साथ फाइट करना सबसे ज्यादा मुश्किल होता है। एंड नॉट एन इंडिविजुअल डोमिनेटेड एंड कंट्रोल्ड बाय एन आउटसाइड अथॉरिटी। कोई भी एक इंडिविजुअल ना तो बाहर से डोमिनेट होता है ना आउटसाइड अथॉरिटी से, वो अपनी इनर अथॉरिटी, जो हमारी इनर इंपल्स है ना, इनर क्रिएटिव इंपल्स, हम इसके थ्रू जो है
जो है डायरेक्ट हो रहे होते हैं, यानी कि इसके थ्रू हमें एक रास्ता मिलता है, वो है ना शेर अपने ही मन में डूब के, पाजा सुरावे जिंदगी, तू मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन। बेटा ये जो सुरावे जिंदगी है ना, ये आपको अंदर से मिलना है, बाहर से नहीं मिलना। फिर आगे शायर यही कहता है ना कि तू मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन, कि मेरे ना बनो, तुम अपने तो बन जाओ, अपने अंदर की आवाज तो सुन लो, अपने मन के अंदर तो वो जो सुरावे जिंदगी है वो ढूंढ लो। बेटा सुरावे जिंदगी आपकी बॉडी के बाहर नहीं है, आपके अंदर है कहीं। एंड फाइंड इट वेयर इट इज, आपका सुरावे जिंदगी कहाँ है, मेरा सुरावे जिंदगी कहाँ है, वो मेरे अंदर है, वो मेरे अंदर की आवाज है। मैं सबके साथ फाइट कर सकती हूँ, मैं अपने आप के साथ फाइट नहीं कर सकती, ठीक है। तो ये चीजें होती हैं जो एक टीचर जो है वो डेवलप करता है। फिर जो है वो क्या बात करता है यहाँ पे, ओपन विस्टास एज डिलाइटफुल एज दे आर यूजफुल, ठीक है। टीचर्स जो होते हैं वो ओपन विस्टास होते हैं, जो कि एज डिलाइटफुल होते हैं जितने कि वो यूजफुल भी होते हैं। Happiness is a worthy goal and teacher should work against the psychological mishap. Happiness एक worthy goal है। हर इंसान किसके लिए इतनी efforts कर रहा होता है कि मुझे किसी तरह happiness मिले। और teachers should work against the psychological mishap where one seeks to keep others from being happy. और teachers को इन psychological mishaps के against काम करना चाहिए, जहाँ पे एक इंसान सीख करता है टू कीप अदर्स फ्रॉम बीइंग हैप्पी, कि वो दूसरों को बीइंग हैप्पी जो है वो देखता ही रहता है और वो अपने आप को खुश नहीं रख पाता। जनरली दिस टाइप ऑफ क्रुएलिटी ग्रोज फ्रॉम एंड वाई, ये हसद से होता है। हमें ये होता है, मैं अपने बच्चे को कहते हैं बेटा तुम्हारे मार्क्स कम आए, आगे से कहेगा मामा उसके भी तो मार्क्स कम आए। मैं कहूँगी बेटा वो मेरी बात सुनो, मैं तुम्हारी माँ हूँ, मैं उसकी माँ नहीं हूँ, मैं तुमसे पूछ रही हूँ, मैं उसका नहीं पूछ रही तुमसे, ठीक है। तो इसी तरीके से नॉर्मली हम क्या देख रहे होते हैं, उसका तो बच्चा ऐसा है, मेरा बच्चा ऐसा क्यों नहीं है। यानी कि हमें हैप्पीनेस दूसरों में नजर आ रही होती है, अपने अंदर नहीं नजर आ रही होती। उसका तो घर ऐसा है, मेरा घर ऐसा क्यों नहीं है। उसने तो एमए इंग्लिश लिटरेचर कर लिया, मैंने अभी तक नहीं किया। तो इससे क्या होता है, आपके अंदर हसद पैदा होता है, क्रुएलिटी पैदा होती है। देखिए बेटा, हमेशा जब भी किसी को बहुत अच्छा देखे ना, अल्लाह से फौरन दुआ मांगा करे, अल्लाह इसको दिया ना मुझे भी दे दे, अल्लाह है ना दे देता है। लेकिन ये इस तरह सोच के कि वो इतनी खुश है और मैं खुश नहीं हूँ, देखो उसको भी तो आफ्टर मैरिज इतनी खुशियां मिली, मुझे क्यों नहीं मिली। आप अल्लाह से दुआ मांगे, अल्लाह उसको मिली है मुझे भी दे दे, आपको भी मिल जाएंगी ना। लेकिन एक्चुअली जब आप नाशुकरी के लेवल पे आते हैं, तो वो आपसे आपकी अपनी हैप्पीनेस भी जाती है, और जो आपके पास अपनी जो नेमतें होती है ना, अल्लाह वो भी ले लेता है, ठीक है। नेक्स्ट उस पे चलते हैं। नो मैन कैन बी गुड टीचर अनलेस ही हैज फीलिंग्स ऑफ वार्म अफेक्शन टुवर्ड्स हिज पीपल। उस दिन क्या कहा था मैंने आपको, मैं आपको क्यों पढ़ाती हूँ, आप स्टूडेंट्स को क्यों पढ़ाती हूँ, क्योंकि मुझे आप लोगों से मोहब्बत है, अफेक्शन है। और बगैर मोहब्बत के ना तो आप अतात कर सकते हैं, ना आप इत्तेबा कर सकते हैं, ना किसी का कोई काम कर सकते हैं। वो फिर शायद एक लाइबिलिटी होगी कि जी एक लाइबिलिटी है, पूरी कर दी, चलो भाई जान छोड़ो, ठीक है। तो नो मैन कैन बी गुड बी अ गुड टीचर अनलेस ही हैज द फीलिंग ऑफ वार्म अफेक्शन टुवर्ड्स हिज पीपल। जब तक शागिर्दों की तरफ आपकी वार्म अफेक्शन नहीं होगी ना, आप एक गुड टीचर नहीं बन सकते। एंड अ जेन्युइन डिजायर टू इम्पार्ट टू देम व्हाट ही हिमसेल्फ बिलीव्स टू बी of the value, और एक genuine desire एक teacher के अंदर, मतलब एक good teacher वो तब तक नहीं बन सकता जब तक उसके अंदर एक genuine desire ना हो कि वो उनको उन चीजों से impart करे what he himself believes to be a value, उनको उन चीजों की तरफ लेके आए जो कि मैं खुद समझती हूँ being a teacher कि इन चीजों की value है। मैं अपने उस शागिर्द की जिंदगी में वो चीजें ले आऊँ जो मुझे लगता है मेरी जिंदगी में इन चीजों की value, मेरे शागिर्द को भी अगर ये मिलेगी तो he would be blessed, ठीक है। This is not to support the behavior of a propagandist who tries to push students into the molds he has created, survey the world and freely choose a purpose which to them appears to of value, ठीक है। एक अच्छा उस्ताद जो होता है वो सर्वे करता है दुनिया को और एक पर्पस को वो फ्रीली चूज करता है which of them appears to value, जो उसके शागिर्द के लिए वैल्यू जो है
वो क्रिएट करता है। अब यहाँ पे देखें, दिस इज नॉट टू सपोर्ट द बिहेवियर ऑफ अ प्रोपेगेंडिस्ट, बट अ उस्ताद या लीडर। वो प्रोपेगेंडिस्ट भी हो सकता है, प्रोपेगेंडिस्ट भी हो सकता है, हु ट्राइज टू पुश स्टूडेंट इनटू द मोड्स ही हैज क्रिएटेड, जो कि ट्राई करते हैं, पुश करते हैं अपने स्टूडेंट्स को। अगर आप कभी उस्ताद बने तो काइंडली नेवर एवर अपने आपकी प्रोफाइल के ऊपर, इवन फेसबुक के थ्रू काफी टीचर्स इस तरह की चीजें वो कर रहे होते हैं, शेयर कर रहे होते हैं, डोंट शेयर एनीथिंग जो कि नेशन के अंदर, स्टूडेंट्स के अंदर पैनिक क्रिएट करे। डोंट डू दैट। मैं किसी को, मुझे किसी से कोई इख्तलाफ नहीं है, लेकिन मैं सिर्फ ये कहती हूँ कि बीइंग अ टीचर, हम लोगों को स्टूडेंट्स के अंदर टॉलरेंस प्रमोट करनी चाहिए, उनके अंदर पॉजिटिविटी प्रमोट करनी चाहिए, रादर देन कि हम उनको किसी गलत ऑब्जेक्टिव पे लगा दें। ठीक है, हम उसको किसी प्रोपेगेंडे के पीछे लगा दें, हम उसके उनको ये पूछना शुरू कर दें कि इमरान खान ठीक है कि नवाज शरीफ ठीक है। ठीक है, लेट देम हैंडल ये जो न्यूज़ के काम है वो न्यूज़ चैनल्स को करने दें। मैं बीइंग अ टीचर, मेरा जो एक किरदार है दैट शुड बी वेल डिफाइंड, कि नहीं मुझे सिर्फ इतना करना है, मेरा ये रोल है, मुझे अपने स्टूडेंट को इस तरह से मुझे उसकी कैरेक्टर बिल्डिंग करनी है, मुझे कोई प्रोपेगेंडा प्रमोट नहीं करना, मुझे कोई ऐसा मैसेज अपने स्टूडेंट को थ्रू व्हाट्सएप या फेसबुक शेयर नहीं करना जिससे इस मुल्क में पैनिक क्रिएट होता है। ठीक है, ऐसे बहुत से मैसेजेस होते हैं बेटा, आपके व्हाट्सएप पे शेयर होते हैं, आपको फेसबुक पे भी शेयर होते होंगे जिसमें मजाक उड़ाया जा रहा होता है। नेवर एवर फॉरवर्ड इट, डोंट फॉरवर्ड इट। ये मैं अपने स्टूडेंट्स को हमेशा कहती हूँ कि बेटा ये वाले काम मत कीजिएगा, इससे ना मुल्क के अंदर बहुत ज्यादा फॉरेस्ट्रेशन पैदा होती है, इवन हमारी नेशन के अंदर बहुत फॉरेस्ट्रेशन पैदा हो रही है, डोंट डू दैट। और टाइम वेस्टेज अलहदा है, बट द मोर सीरियस प्रॉब्लम इज दैट टीचर हु होल्ड अप unapproval opinion are expected to be quiet about them and even to teach approved untruths. Or more serious problem ye hai ki teachers jo unapproved opinions jinki taraf se expected ki who hold unapproved opinions are as expected to be quiet about them. Ye bhi problem face karta dekha gaya hai ki aise teachers jo ki unapproved opinions hoti hain unki, to unko मतलब ऊपर से उनको इजाजत नहीं होती कि उनकी ओपिनियंस जो हैं, यानी कि उनकी ओपिनियंस को अनअप्रूव कर दिया जाता है, उनको कहा जाता है जी आप खामोश ही रहें, एंड इवन टू टीच अप्रूव ट्रूथ अनट्रूथ्स, और इवन उनको फोर्स किया जाता है कि वो टीच करें अप्रूव अनट्रूथ्स को, जो सच्ची बातें नहीं है, अनट्रूथ्स हैं, वो उनको अप्रूव करें और अनअप्रूव्ड ओपिनियंस को वो ना बताएं, यानी कि सच ना बताएं, उनको मना कर दिया जाता है। रसल मेंशंस द एक्सपेक्टेशन, जैसे फॉर एग्जांपल आप किसी ब्रिटिश स्कूल में जाते हैं ना, मेरी काफी सारी फ्रेंड्स हैं वो पढ़ाती हैं ब्रिटिश स्कूल्स में, मैं नाम नहीं लूंगी उन स्कूल्स का, तो वो कहती हैं हमें पहले पेरेंट टीचर मीटिंग से पहले ये समझाया जाता है आपने ना स्टूडेंट के बारे में बहुत सारी तारीफें करनी है उनके माँ बाप से, दूसरी चीज पेपर के अंदर ना स्टूडेंट को 85 से कम मार्क्स नहीं देने, ठीक है, अगर उसकी मिस्टेक है उसको मिटा के या वाइटो लगा के सही करना, ये उनका काम होता है, टीचर्स का काम होता है। तो बेटा इट मींस कि उनको अनअप्रूव्ड ओपिनियंस जो हैं उनको कहा जाता है ये आपने बतानी नहीं है कि आपका बच्चा बदतमीज है या आपका बच्चा स्कूल में सही परफॉर्म नहीं कर रहा। फाइनली यही ब्रिटिश स्कूल्स के बच्चे जब 9th-10th में जाते हैं ना तो वो बोर्ड के पेपर्स में बहुत पीछे रह जाते हैं, क्यों, क्योंकि उन बच्चों को और उनके माँ बाप को दोनों को उनकी खामियां नहीं पता होती। उसके बाद है रसल मेंशंस द एक्सपेक्टेशन दैट टीचिंग विल बी मिसलीडिंग इन सिविक्स क्लासेस इन द यूएस। रसल ये भी मेंशन करता है इस एक्सपेक्टेशन को कि टीचिंग जो है वो मिसलीडिंग हो रही है इन सिविक्स क्लासेस इन द यूएस, जो बड़ी क्लासेस हैं वो यूएस के अंदर वो मिसलीड हो रही है, जैसे मैंने अभी आपको बताया। व्हेन स्टूडेंट्स आर ओल्ड एनफ टू सी द ऑब्वियस फॉल्सहुड दे टेंड टुवर्ड साइनिकिज्म इंस्टेड ऑफ इम्प्रूविंग द मैटर्स। जब स्टूडेंट्स जो होते हैं वो ऑब्वियस फॉल्सहुड देखते हैं, जैसे मैंने आपको कहा कि मतलब मुझे एक स्टूडेंट ने आके कहा मैम, मुझे एक उस्ताद ने कहा तो मैम इंग्लिश लिटरेचर कर लो तुम्हारी जिंदगी बदल जाएगी, तो बेटा जरूर मोटिवेट करें स्टूडेंट्स को, लेकिन झूठ मत बोले, स्टूडेंट्स को जरूर मोटिवेट करें लेकिन एम ए इंग्लिश लिटरेचर से जिंदगी बदल जाएगी इस बात का मुझे समझ नहीं आती। आपका किरदार बदलेगा तो जिंदगी बदलेगी, सोच बदलेगी तो जिंदगी बदलेगी, डिग्री आने से जिंदगियां नहीं बदलती।
ठीक है, हाँ डिग्री आने के साथ अगर आपको अल्लाह ने शऊर दे दिया, आपको जिंदगी गुजारने का तरीका दे दिया, आपको हिकमत मिल गई, आपको विजडम मिल गई, फिर जरूर जिंदगी बदलेगी। तो जब वो स्टूडेंट वो देखते हैं कि भाई ये तो जो हमें पढ़ाया गया है, या इतने वो मेच्योर हो जाते हैं, ओल्ड एनफ हो जाते हैं, तो फिर वो बजाय इसके कि उसको को अपनी जिंदगी इम्प्रूव करें, यानी कि सर से पानी जब गुजर जाता है, सॉरी पानी सर से गुजर जाता है, तो फिर बजाय इसके कि वो इम्प्रूव करें, वो साइनिकिज्म की तरफ चले जाते हैं, ठीक है, वो नेगेटिविटी की तरफ चले जाते हैं इंस्टेड ऑफ इम्प्रूविंग द मैटर, बजाय इसके कि वो इम्प्रूव करें मैटर्स को। फिर देयर जॉब्स रिक्वायर्ड रसल्स कोट शेक्सपियर विदाउट एट्रीब्यूशन एंड एक्सपेंस ऑफ स्पिरिट। वो कहता है, रसल कहता है कि ये जो रसल कोट करता है शेक्सपियर विदाउट एट्रीब्यूशन को, एंड एक्सपेंस ऑफ स्पिरिट, एक एक्सपेंस है ऑफ स्पिरिट का। Overworked teacher becomes stressed and nervous, out of touch with recent work in the subject they teach, and unable to inspire their student with a sense of intellectual delights to be obtained from new understanding and new knowledge. वो कहते हैं ये जब आप देखें ना, आजकल जितने ब्रिटिश स्कूल हैं, सुबह से टीचर्स को बिठा लेते हैं ये लोग, 7 बजे की टीचर्स आई होती हैं, बच्चों को छुट्टी हो जाती है, टीचर्स वहीं बैठी हुई होती हैं, 3 बजे 4 बजे कभी 5 बजे वो टीचर्स को छुट्टी देते हैं। अब मुझे ये बताएं, वो जो टीचर इतना स्ट्रेस्ड है, ओवरवर्कड है, ठीक है, क्या वो न्यू नॉलेज स्टूडेंट को दे पाएगा? वो तो बेचारी घर जाके जब टांगे पकड़ के बैठ जाती है, यार आज सारा दिन, और फिर टीचर्स को इजाजत नहीं है वो चेयर के ऊपर बैठ के पढ़ाएं, जी आपने सिर्फ खड़े होके पढ़ाना। तो इससे क्या होता है कि जब टीचर एक काम एनवायरनमेंट में नहीं पढ़ाएगा, अब 8 के 8 पीरियड है, उसमें से मेरे ख्याल से 6 पीरियड्स आजकल के स्कूल्स में टीचर्स लेती हैं, अब अंदाजा करें टीचर्स के ऊपर कितना स्ट्रेस है। क्या वो एक मतलब जिसे कहना चाहिए वो सेंस ऑफ इंटेलेक्चुअल डिलाइट्स दे सकती हैं उस्तादों को, और सॉरी टीचर्स अपने शागिर्दों को? दैट्स व्हाई फिर क्या होता है कि क्योंकि आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है, वो स्टूडेंट्स को फिर प्राइवेट ट्यूटर्स की जरूरत पड़ जाती है। जब स्टूडेंट्स को वो चीज़ वहां से नहीं मिलती, गवर्नमेंट इदारों से नहीं मिलती या कहीं और, तो फिर स्टूडेंट्स ट्यूशंस रखने पे मजबूर होते हैं, और उनके माँ बाप उधर भी फीसें दे रहे होते हैं और फिर वो ट्यूशंस में भी फीसें दे रहे होते हैं। एनी मोरल अफेक्ट दैट फॉल्सेस ब्रिंग अबाउट विल प्रूव अनएबल टू स्टैंड अप टू द फर्स्ट ब्रेथ ऑफ रियलिटी। वो कहता है कि एनी मोरल अफेक्ट, कोई भी मोरल अफेक्ट जो कि फॉल्सहुड ब्रिंग करता है, अबाउट विल प्रूव अनेबल टू स्टैंड अप टू द फर्स्ट ब्रेथ ऑफ रियलिटी। फर्स्ट ब्रेथ ऑफ रियलिटी में भी वो अनेबल होता है कि वो स्टैंड कर जाए। बेटा झूठ के पांव नहीं होते। जब भी कभी आप उस्ताद बने ना, कभी अपने स्टूडेंट्स को फॉल्सहुड मोरालिटी पे मत रखिएगा। झूठ के पांव नहीं होते। वो बेचारा जिस दिन उसके पास डिग्री आनी है ना, और उसकी उस्ताद ने उसको ये कहा होना है कि जी एमए इंग्लिश लिटरेचर की डिग्री तुम्हारी जिंदगी बदलेगी, यकीन करें वो उसी दिन उसने बेचारे ने गिर जाना, जिस दिन उसको पहला झटका लगना है कि यार इस डिग्री ने तो मुझे कुछ भी नहीं दिया। सो वो डिग्री जो है, मैं ये नहीं कहती कि हाँ आपका कैरेक्टर आपको बहुत कुछ दे जाएगा इन एनी केस। और बेटा सक्सेस का मैंने आपको पहले भी बताया, कोई शॉर्टकट नहीं होता। जो आपको सक्सेसफुल पीपल नजर आते हैं ना, उन्होंने अपनी आप समझ ले पूरी टीनेज से लेके अपनी पूरी जवानी, 33 ईयर्स टू 35 ईयर्स, उन्होंने बड़े ऐसे काम किए होते हैं या ऐसी आजमाइशें देखी होती हैं या ऐसे वो जैसे कहना चाहिए ना उसमें से गुजरे हुए होते हैं, क्या कहना चाहिए, लोहे की भट्टी से गुजरे होते हैं, फिर जाके उनको सक्सेस मिलती है। ऐसे सक्सेस नहीं मिलती, शॉर्टकट नहीं होता सक्सेस का कोई। In any case, to tell lies to the young who have no means of checking. अब ये जो हम यंगस्टर्स के साथ जो या बच्चों के साथ जो हम झूठ बोल देते हैं या अपने शागिर्दों के साथ जिनका कोई मीन्स ऑफ चेकिंग भी नहीं है, वट दे आर टोल्ड, हमारे पास स्टूडेंट आता है हम पे एतमाद करके आता है, इज मोरली इनडिफेंसिबल। इट मोरली इनडिफेंसिबल है, मैं कैसे अपने स्टूडेंट से झूठ बोलूं? फिर है एग्जाम्पल हैव बीन गिवन बाय रसल लाइक द इंडिपेंडेंस ऑफ फिजिशियन टुवर्ड्स पेशेंट। ठीक है, एक इंडिपेंडेंस ऑफ फिजिशियन अगर वो टुवर्ड पेशेंट हो तो वो अच्छा काम करेगा। दे नीड फ्रीडम फ्रॉम द इंटरफेरेंस ऑफ ब्यूरोक्रेट्स एंड बायगॉड्स। उनको उनको एक आज़ादी चाहिए होती है कि कोई ब्यूरोक्रेट या बायगॉड जो है वो इंटरफेयर ना करे।
Some great universities have managed to secure their independence, but most educational institutions have not so managed, or most institutions hain wo aisa manage nahi kar payi.